हेलो ऑल। तो इस बार फिर से आप लोग का वेलकम है प्रीति रॉय के चैनल में। जैसे कि मैंने पिछले बार JBL का रिव्यू दिया था, इस बार जो मैं रिव्यू देने वाली हूँ बोट का, जो कि मेरी फेवरेट है। तो चलिए आज बात करते हैं बोट स्टोन 200 पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर का। इसको मैंने अमेजोन से लिया था। मुझे कॉस्ट पड़ा था इसका 999 रुपीज़। मैंने सेल में लिया था इसे। और अभी जो नॉर्मल आप प्राइस देखोगे, अगर ये सेल में नहीं है तो 1199 रुपीज़ नॉर्मली आपको अमेज़ोन पे ये देखेंगे। तो मैं बोलूँगी ऑफ़र में ही लेना बेस्ट है। तो अब बात करते हैं इसका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ से। यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे ऑन ऑफ बटन है, पावर बटन। यहाँ पे आपको साउंड इंक्रीज डिक्रीज करने का वो दिया हुआ है, ये पॉज करने का दिया हुआ है। और एक और चीज़, अगर आपको कॉल आती है ना तो आप इसको क्लिक करके आराम से आप कॉल भी रिसीव कर सकते हो। और ये जो इसमें जो कॉल जो आएंगे ना, वॉइस काफ़ी क्लियर होगी। और थोड़ा लो रहेगा वॉइस, बट क्लियर होगी। तो और अगर इसकी बात करें, इसके अगर बैटरी बैकअप का बात करें, इसका बैटरी बैकअप आपको है 10 आवर्स बैटरी बैकअप है, जो कि ये क्लेम करता है। बट मुझे लगता है 8 to 9 आवर्स है इसका। और इसका बात करें, ब्लूटूथ का बात करें, इसका ब्लूटूथ का 4.1 वर्ज़न है। और ये वाटर प्रूफ है। मैंने इसे वाटर में डाल के तो नहीं देखा है, बट मैं एक बार आ रही थी तो ये बारिश में ये भीग गई थी। तो मुझे लगता है कि वो ये सब चीज़ ये बर्दाश्त कर लेगा। मतलब अगर बारिश में अगर भीग गई तो ये सब, इससे मुझे लगा कि ये काफ़ी अच्छी है। और जहाँ तक कि इसका अगर बात करें कि मैंने इसको बहुत बार गिराया भी है, मेरे हाथ से ये 3-4 बार गिरा है लगभग। तो फिर भी ये काम कर रहा है, तो ये भी इसको बताता है ये कितना स्ट्रॉन्ग है। और इसका डिसेंट अमाउंट ऑफ बेस है, उतना कुछ ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगी कि बहुत ज़्यादा अच्छा है, बट डिसेंट अमाउंट ऑफ बेस है इसका। और 3 वॉट पावर आउटपुट है इसका। और जहाँ तक कि जैसे कि आप एक रूम में प्ले कर रहे हो, मैं मोबाइल अपना दूसरे रूम में लेके गई तो ये ना डिस्कनेक्ट होने लगता है। तो मुझे लगता है 30 फीट के रेंज तक ये काम करता है अच्छे से। और जैसे कि मैंने बताया, कॉल का भी फैसिलिटी है इसका। जो इसमें माइक है, जो कॉल के लिए काफ़ी मतलब बहुत अच्छा इसके ये को इन्हांस करता है। मतलब सब कुछ क्या बोल सकते हैं कि इतने छोटे पैकेज में ना सारा मतलब इसका फीचर आपको मिल जाएंगे। और जो इसका जो बैटरी है 1500 mAh बैटरी है। और इसमें मुझे जो इस इधर का बात कर लिए, अब आते हैं इधर पे। तो यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हो, यहाँ पे सॉरी, हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो कि USB चार्ज के लिए और ऑक्स केबल भी है इसके साथ। सॉरी, दोनों केबल मेरे पास नहीं है, क्योंकि मैं नॉर्मली इसे फ़ोन से चार्ज कर लेती हूँ। और मेरे पास इतने वायर है कि मैं कुछ भी इसमें कनेक्ट करके किसी से भी हो जाती है, किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन से मैं कनेक्ट करके कर लेती हूँ। उसके लिए सॉरी, मैं आपको दोनों केबल नहीं दिखा सकी। लेकिन वो माइक्रो USB जो केबल छोटा सा आता है ना 3.5 mm का, वो इसके साथ आया था। और जो ऑक्स केबल था वो आप उसको कनेक्ट करके लैपटॉप में ये कनेक्ट करने के लिए वो केबल काफ़ी हेल्पफुल है। और इसके अगर इसका कॉम्पेटिबिलिटी का बात करें किस किस के साथ है, तो आईफोन, आईपॉड, आईपैड, एंड्रॉयड डिवाइसेस, विंडो डिवाइसेस और भी कोई अदर ब्लूटूथ सपोर्टिव डिवाइस इसमें अच्छे से काम कर जाएगा। और मैं एक और चीज़ बोलूँगी, आप अगर इसको चार्ज करते हो ना तो इसे प्ले मत किया करो, ये ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा है। तो जब भी ये चार्ज पे लगा करे उस टाइम आप इसे यूज़ ना करो। और अगर इधर का बात करें, ये चीज़ है, ये आपको ट्राइपॉड माउंट है, जो कि कैमरा स्टैंड होता है। और फिर इसके ये का बात करें, जैसे कि ये थोड़ा बल्की है एज़ कम्पेयर टू JBL। ये आप इजीली कैरी कर सकते हो, पोर्टेबल है काफ़ी। बट ये मुझे लगता है ये रबर की वजह से, जो रबर प्लास्टिक और ये रबर जो दो मिक्स है, ये चीज़ आपको डस्ट एंड ऑल से ये काफ़ी आपको ये करता है। हाँ, ये देखिए, तो इसमें आपको काफ़ी हेल्प करता है।
प्रोटेक्शन काफ़ी है इसके लिए। सो आई थिंक उसी के लिए ये थोड़ा बल्कि लगते हैं, मेरे एक हाथ में भी नहीं आ रहे हैं ये तो। और बैटरी डिस्क्रिप्शन का बात करें तो लिथियम बैटरी है इसका। और अगर JBL से आप कंपेयर करते हो तो इसका बेस ज़्यादा अच्छा है, इसमें लाउडनेस ज़्यादा है। अगर आप सैड सॉन्ग सुन रहे हो ना तो इसमें क्लैरिटी मुझे ज़्यादा अच्छी दिखती है JBL का, बट साउंड इसमें लाउड नहीं है। लाउड होने पे ये क्रैक होने लगता है, बट इसके साथ आप लाउड में भी सुनो मस्त लगेंगे, मतलब सुनने में अच्छा लगेगा। और इसके यही अगर इसका मतलब इसमें सब कुछ तो अच्छा ही है, जैसे कि साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है, सुपर बेस भी है, गुड बैटरी बैकअप भी है, वाटर रेजिस्टेंट भी है, और क्या चाहिए। और जो माइक है वो आपको कॉलिंग पर्पज़ के लिए अच्छा, मतलब काफ़ी मतलब ये अच्छा है इस चीज़ के लिए, कॉल के लिए काफ़ी अच्छा है। इसका माइक आपको अलाउ करता है बात करने के लिए, तो ये सब चीज़ इसका काफ़ी अच्छा है। और अगर डेप्थ जाए, अगर साउंड का पूरा एकदम डेप्थ में अगर जाते हो तो वो चीज़ आपको इसमें ज़्यादा लगेंगी। और एक और चीज़, अगर आप वॉल के पास ज़्यादा इसको रखोगे ना तो ये कुछ और ज़्यादा मतलब मोर साउंड और मोर बेस आपको पता चलेगा। और एक चीज़ अच्छी नहीं लगी, SD कार्ड का अवेलेबिलिटी इसमें नहीं है, तो आप SD कार्ड इसमें नहीं हो सकता। और अगर बात करें तो आप इसको कितने बार मैंने गिराया तो सर्वाइव भी कर जाता है, और क्या चाहिए, एकदम मजबूत है बिल्कुल ये तो। और इसके वेट का बात करें तो 340 ग्राम है। और मैं आपको अब कनेक्ट करके दिखाती हूँ कि ये मतलब कैसा लगता है सुनने में। मैं आपको इसमें कनेक्ट करके बताती हूँ। मैं इसका ये भी बताऊँगी इस चीज़ का फीचर कि कैसे काम करता है। तो चलिए, अभी मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है इससे। मैंने एक गाने भी मैंने लगा दिया, और आई थिंक कनेक्टेड भी है ये, मुझे देखने दीजिए। हाँ, ये देखिए, ये ऑलरेडी कनेक्टेड है। अगर मैं यहाँ पे जाऊँगी, ये देखिए ये ऑलरेडी कनेक्टेड है। तो मुझे ये चीज़ अच्छी लगी ना इस बोर्ड की, कि जैसे कि मुझे चार्ज पता चल जाता है ये कितना चार्ज है। जैसे कि 70% अभी मेरा चार्ज है, तो मुझे बैटरी दिखा रहा है इसमें 70% तुम्हारा चार्ज है, आराम से भी गाने सुन सकते हो। तो अभी मैं आपको इसमें गाने बजा के दिखा रही हूँ, ऑलरेडी कनेक्टेड है। तो कनेक्ट होने पे आपको एक अलग सी साउंड आएगी, आपको पता चल जाएगा ऑलरेडी कनेक्टेड है ये। अभी मैं चलाती हूँ, ये देखिए, मैं फुल साउंड करती हूँ इसका। सॉरी, मैंने ये कर दिया। और देखिए एक और चीज़ है कि अगर आप ये दोनों को एक साथ ये करोगे ना तो वो डिस्कनेक्ट हो जाएगी। अगर आप एक साथ इसको कर रहे हो तो ये ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएगी, लॉन्ग प्रेस करना तो ये डिस्कनेक्ट हो जाएगी। और अगर आप ये प्लस माइनस को, अगर मैं प्लस को इंक्रीज मतलब लॉन्ग प्रेस करती हूँ ना तो वो नेक्स्ट वाली सॉन्ग आ जाती है, वो भी मैं करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये मैंने बजाया, ये देखो नेक्स्ट वाली सॉन्ग आ गई। मैंने प्रेस किया, अब मैं माइनस करूँगी तो वो पहले वाली सॉन्ग जाएगी। ये देखो, एक बार और माइनस करेंगे तो ये भी सॉन्ग। उसके बाद जहाँ जैसे कि मैंने बताया, अगर आपको डिस्कनेक्ट वाली भी देखना है, दोनों को एट ए टाइम डिस्कनेक्ट ये करने पे, लॉन्ग प्रेस करने पे ये डिस्कनेक्ट हो जाती है, वो भी मैं करके दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने बजाया, ऑलरेडी डिस्कनेक्ट हो गई है, मैंने प्रेस किया तो ये सब फीचर इसके काफ़ी अच्छे हैं। आप 1000 रुपीज़ में कितना एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो अभी मैं आपको एक बार अच्छे से इसका गाना मैं कुछ भी बजा दूँ, कुछ भी। अभी मुझे समझ में नहीं आ रही कौन से गाने आपको पसंद है कौन से नहीं, मैं कुछ भी बजा देती हूँ। ये देखो, अभी वो डिस्कनेक्ट हो गया जो मैंने किया था, फिर से मैं ब्लूटूथ में जाऊँगी। ये देखो, फिर से मैं कनेक्ट करूँगी। हाँ, कनेक्ट हो गया, देखिए आवाज़ आई। हाँ, अभी देखो कनेक्ट हो गया। तो देखिए, मैंने आपको ये भी करके दिखा दिया है। अगर मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस पे अगर मैं जाऊँ तो मुझे ये काफ़ी पसंद है। अगर आपको, ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सा चीज़ लेना चाहो। अगर आप बजट में देखते हो तो ये सारे फीचर के साथ मुझे ये काफ़ी अच्छी लगी। और
और अगर दोनों को कंपेयर करें तो आपको खुद लगेगा कि बोट स्टोन ज़्यादा अच्छा है JBL गो से, आपको ये खुद फील होगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको दोनों में से कौन सी अच्छी लगती है और कौन सा आपके लिए भी सही काम कर रहा है। सो थैंक यू सो मच गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय बाय।